नमस्कार दोस्तों, आज मैं के लिए लेकर आया हूँ कॉप क्लियर एलएस ड्रॉप। ये बहुत अच्छी ड्रॉप है। इसके हम कंटेंट की बात करें, साल्बुटामोल, सल्फेट, एमरोक्सिल, हाइड्रोक्लोराइड एंड गुसेफेसिन ओरल ड्रॉप। ये बहुत अच्छी ड्रॉप है बच्चों के जुकाम खांसी के लिए। बच्चों को कैसा भी जुकाम खांसी हो उसे पूरी तरह से ठीक कर देगा। इसके हम प्राइस की बात करें, 63 रुपये इसकी प्राइस है। इसके हम डोज की बात करें तो आप 0 से लेकर 6 महीने तक बच्चे को आप 5 ड्रॉप दे सकते हैं, और 6 महीने से ऊपर है उसे 10 ड्रॉप दे सकते हैं, और 1 साल से ऊपर है उसे आप 2 ml दे सकते हैं। बहुत अच्छी ड्रॉप है ये।